हेलो आयुष्मान जी, आपका फ़ोन आया है। कृपया करके अपनी फ़ोन उठा लीजिए और बात कर लीजिए। आयुष्मान जी, आप कहाँ पे बिज़ी हैं? किसी को आपसे पर्सनल बातें करनी है, अर्जेंट बातें करनी है। कृपया करके फ़ोन उठा लीजिए आयुष्मान जी और बात कर लीजिए। बहुत ही ज़रूरी किसी को आपसे बात करना है, कुछ शेयर करना है, पर्सनल बातें करनी है। कृपया करके उनका फ़ोन उठा लीजिए आयुष्मान जी और बात कर लीजिए, वरना फ़ोन कट जाएगा। प्लीज़ पिक अप द कॉल आयुष्मान जी, प्लीज़ पिक अप द कॉल।